गैस पे उठा रख देती है। अब ये पूरा काम कर लेती है बच्ची हमारी। ये देखिए गैस पे रोटी उठा डाल रही है, देखो चमीटा से उठा रोटी बच्ची। ये चमीटा से रोटी उठाती है। ये देखो ये गैस पे सेक रही है बच्ची। हाँ वाह वाह, पलटी करो पलटी करो। अरे वाह, वेरी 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 गुड। वाह यार, वेरी गुड वेरी गुड। ये बच्ची बनाना खाना सीख गई है। देखिए इतनी सी उम्र में ये बच्ची खाना बना लेती है। देखिए ये वो बच्ची है जो खाना बनाना सीख गई इतनी सी उम्र में। देखिए जल्दी से पलटी करो से, ना जल जाएगी आपकी चपाती। बस बस बस, वेरी गुड।